तो दोस्तों 2 मिनट का लगा लिया है मैंने समय और बैक स्पेस इसका दिया है निकाल, वो भी मैं आपको दिखा देता हूं। और मैंने खोल लिया है इसका पहला चैप्टर ही, ये देख लीजिए आप, हिंदी का। दोस्तों काफी हार्ड है ये भी, और मॉडरेट है, ना कि नॉर्मल है और ना ही हार्ड है, मॉडरेट तरीके का है, जिस तरीके का सीआरपीएफ में टाइपिंग करवाते हैं दोस्तों। तो दोस्तों चलते हैं आगे, देखते हैं कितनी गलती आती है और कितनी स्पीड आती है, और मेरे हाथ भी देखना आप कैसे मेरे हाथ चलते हैं दोस्तों। तो दोस्तों ये मोबाइल में यहाँ रख देता हूं अभी, और टाइपिंग में स्टार्ट कर देता हूं दोस्तों। तो दोस्तों पूरा समय हो गया है 2 मिनट का। अब देखता हूं मैं कितनी गलती हुई है और कितनी की मेरी स्पीड आई है। अब दोस्तों देखते कैसे हैं और चेक कैसे करते हैं दोस्तों, वो मैं आपको दिखा देता हूं दोस्तों। चलते हैं आगे दोस्तों। अब मैं यहां से देखो स्टार्ट करता हूं। सभापति महोदय, मैं रक्षा मंत्रालय की मांगों का समर्थन करने के लिए खड़ा हुआ हूं। वर्तमान घटनाओं, देखो ये अंकी बिंदी पहुंच गई तो एक गलती होगी, यहां मैं 0 बना देता हूं। घटनाओं से पता चलता है कि संसार का हर देश अपनी सुरक्षा के बारे में चिंतित है और उसके लिए हर प्रयत्न कर रहा है। इस दृष्टि से अन्य देशों की तरह हमारे देश में भी रक्षा मंत्रालय का महत्व है। मुझे इस बात की खुशी है कि जहां अन्य मंत्रालयों कि उनके पिछले साल के कामों के बारे में काफी आलोचना हुई है, वहां इस मंत्रालय की कम आलोचना हुई है। इससे पता चलता है कि इस मंत्रालय ने पिछले साल, अच्छा ये अछदा लिखे गया, ये भी गलती होगी, अच्छा काम किया है। मोटे तौर पर किसी भी देश की सुरक्षा नीति का लक्ष्य यह होता है कि दूसरे देशों, खास तौर से पड़ोस भी लिख दिया भाई, ये भी गलती होगी, पड़ोसी देशों, ये भी एक अंकी बिंदी यहां लगी, पड़ोसी देशों के साथ मित्रता के संबंध स्थापित हो और हम एक दूसरे के मामलों में हस्तक्षेप ना करें। एक गलती दोस्तों ये हो गई, लेकिन उसके साथ यहां इतने वर्ड मैंने टाइप किया। अब मैं देख लेता हूं गलती कितनी हुई है मेरी दोस्तों। देखो 1-0 ये रहा, एक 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 गलती ये हुई है। और आगे चलते हैं दोस्तों आगे हम चलते हैं। 2 गलती ये हुई है, यानी कि एक गलती हो गई, 2 हो गई, दो एक गलती ये आई है, देखो एक ये और एक ये, 3 और 1 4 गलती हो गई दोस्तों, ये 4 और नीचे चलते हैं 5। तो दोस्तों कुल टोटल 5 गलती हुई है। टोटल शब्द छपे हैं कितने, 144। टोटल शब्द 144, यानी कि 7 दूनी 14 और 2 72, यानी कि 72 की स्पीड आई है मेरी, लगभग 70 और 2 72 की स्पीड आई है दोस्तों। तो दोस्तों आपने हाथ देख होंगे मेरे किस तरीके से चल रहे थे, और बैक स्पेस मैंने एक भी बार नहीं मारा है, वो आप देख ही रहे हो। तो इस तरीके से टाइप करने से पहले मैं एक चीज आपको दिखाना चाहता हूं। तो दोस्तों मैं लेकर आया हूं आपके लिए सीआरपीएफ, एचसीएम और एएसआई, यानी कि हेड कांस्टेबल मिनिस्टर और एएसआई असिस्टेंट सब इंस्पेक्टर के 8 प्रैक्टिस सेट, जो कि पैटर्न पर आधारित हैं, जो कि
पिछले एग्जाम हुए हैं उसी पर आधारित है। मैं आपको दिखा देता हूं दोस्तों। सीआरपीएफ एससीएम एएसआई एग्जाम 2023 टेस्ट सीरीज फर्स्ट है ये हिंदी है। आप देख लीजिए किस तरह की हिंदी आती है। तो दोस्तों 2014 और 2017 में जो एग्जाम हुआ है उसी के आधार पर यह प्रैक्टिस सेट बनाए गए हैं। कुछ लोग कह रहे हैं कि सब जीके आएगा। भाई जीके तो कहीं सिलेबस में दिया ही नहीं है। जो जीके आएगा क्लैरिकल एप्टीट्यूड या जनरल एप्टीट्यूड दी है वो लीप की होती है, सामान्य बुद्धिमत्ता होती है। तो उसमें 1 या 2 क्वेश्चन जीके के दे सकते हैं। वो भी मैं आपको दिखा देता हूँ किस तरीके की लीप की होती है। तो दोस्तों यहाँ तक ये हिंदी के बाद मैं आपको दिखा देता हूँ मैथ। देखो मैथ किस तरीके का है, इसमें बिल्कुल इसी तरीके का पेपर आता है। और इसके बाद मैं दिखा देता हूँ आपको लीप के में। देखो दोस्तों इसमें आपको पते से एड्रेस से क्वेश्चन मिलेंगे कि सही पता आपको ढूंढना होता है। कंप्यूटर से भी आपको क्वेश्चन मिल जाएंगे, जीके से भी आपको क्वेश्चन मिलेंगे और ये प्रतीक वाले भी क्वेश्चन आपको मिलेंगे। और ये इंग्लिश वाले क्वेश्चन होते हैं, व्यवस्था के अनुसार पहले स्थान पर आएगा, इस तरीके के भी क्वेश्चन होते हैं। तो टोटल वही क्वेश्चन दिए गए हैं जो पिछली बार एग्जाम आए हैं, जिससे आपको अंदाजा हो सके कि कैसा एग्जाम आया था और किस तरीके का एग्जाम आता है। तो आप इसको खरीद लीजिए। खरीदना कैसे वह भी मैं आपको बता देता हूं दोस्तों। जैसे ही आप वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाओगे वहां पर इसका लिंक दे रखा है प्रैक्टिस सेट, यहां से खरीदें। जैसे ही उस पर क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद अपना मोबाइल नंबर डालना है। मोबाइल नंबर पर ओटीपी आएगी, मोबाइल नंबर आप वह डालें जिस पर आपका व्हाट्सअप चलता हो। जैसे ही आप मोबाइल नंबर डाल दोगे ओटीपी आ जाएगी, ओटीपी डाल दोगे, उसके बाद आपका ईमेल मांगेगा, ईमेल डाल देना। ईमेल के बाद आप अपना यानी कि पेमेंट कर देना गूगल पे, फोन पे या जिससे भी आप करना चाहते हो। उसके बाद आप जो है एक लिंक जाएगा व्हाट्सएप पर टेलीग्राम का, उससे आप ज्वाइन हो जाएंगे। वहाँ पर आपको यह प्रैक्टिस सेट मिल जाएंगे। तो दोस्तों अच्छी तैयारी के लिए इसको खरीद लीजिए। चलते हैं दोस्तों वीडियो में।